मिसलेनियस एक्सरसाइज ऑफ चैप्टर नंबर 13 प्रोबेबिलिटी. आई एम कवरिंग ईच एंड एवरी क्वेश्चंस फ्रॉम मिसलेनियस, बट फ्यू क्वेश्चंस बिलोंग्स टू योर डिलीटेड सिलेबस, दैट इज ऑफ बायनोमियल डिस्ट्रीब्यूशंस, दैट वी विल नॉट कवर्ड. फर्स्ट एग्जाम्पल नंबर 33 यू विल ट्राई ऑफ योर ओन. एग्जाम्पल नंबर 33 based on Bayes theorems and you may try off your own. इसमें no problems at all. Simple questions हैं and it is solved one and you can try. Example number 36 I have already done. A and B throw a die alternately. मैंने दो player और तीन players के extra sum में आपको कराया. तो ये आप अपने आप करेंगे, geometric progressions का हैं. Example number 37 I will take and the remaining examples are not in your syllabus. If a machine is correctly set up, it produces 90% acceptable items, and if it is incorrectly set up, it produces 40% acceptable item. Past experience show that 80% of the setup was correctly done. आप इवन इवेंट ले लेंगे दैट सेटअप आर करेक्टली डन. इवन सेटअप आर करेक्टली डन तो प्रोबेबली ई टू सेम सेटअप आर नॉट correctly done. तो probability of even 80% setup correctly done है 80/100. Probability of E2 that is 20/100. Mutually exclusive हैं और exhaustive भी हैं because add करके one आएगा. If a certain setup the machine produces two acceptable items. Now in all the questions what we have done up to now, we generally take one items, but now we are taking two items and these are independent with replacement. हम इसको लेते हैं. आप कहेंगे A is the event that machine produces two acceptable items. Machine produces two acceptable items. Now what is probability of A oblique even when it is correctly set up and to produce acceptable item is 90%. एक की लेने की 9/10 है, दूसरे की लेने की भी 9/10 है. It means 81/100. And when it is incorrectly set up, it is 40/100 means 4/10 into 4/10. That is 16/100. Find the probability that the machine is correctly set up. E1 oblique A. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ E1 इंटू A ऑब्लिक E1 डिवाइडेड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ E1 इंटू A ऑब्लिक E1 प्लस E2 इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ A ऑब्लिक E2. E1 इज 80/100 into 81/100 divided by 80/100 into 81/100 plus 20/100 into 16/100. 16 5 is 80. I can take 16 common or 20 common भी ले सकता हूँ. तो 20 81 into 8 4 into 81
plus 5 into 16. 1 into 16, I have taken 20 commons. 4, 32. 4, 32 plus 16. 324 by 340. Point 95. So this is question number 37. माइंड में रख लेना कि टू एक्सेप्टेबल आइटम्स का क्वेश्चंस है, इसलिए इंपॉर्टेंट है. नाउ आई एम कमिंग ऑन मिसलेनियस एक्सरसाइज. लिसन द क्वेश्चन नंबर्स व्हाट आई एम प्रोनाउंसिंग. फ्रॉम दैट यू केम टू नो व्हाट आर इन आवर सिलेबस एंड व्हाट आर नॉट. आई एम टेकिंग द होल एक्सरसाइज. इफ ए एंड बी आर टू इवेंट्स सच दैट प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इज नॉट इक्वल टू जीरो, फाइंड probability of B oblique A. Probability of B oblique A. The formula is probability of A intersection B upon probability of A. Conditions हैं कि A is a subset of B. It means A intersection B is equal to A. तो probability of A intersection B is probability of A. So this means probability of A divided by probability of A, answer is 1. ये first question का first part हो गया. Conditions यही है, given में दिया हुआ है कि A is a subset of B. Venn diagram से ये point एकदम clear हो जाते हैं. If A intersection B is empty, second case में conditions हैं कि if A intersection B empty, बड़ा clear हो गया. Means probability of A intersection B is zero. Therefore, probability of B oblique A क्या आ जाएगा? Probability of A intersection B upon probability of A. Zero upon probability of A. Answer will be zero. So, this is your first questions. इसी तरीके से आपके पास question number 17 भी हैं. Same question है, if A and B are two events, probability of A is not equal to zero, and probability of B oblique A is one, then what is the condition? तो यही condition आ जाएगी, A is a subset of B. Same questions reverse में हो गया ना. Means question number 17 में same है. आप इसको क्वेश्चन नंबर 17 भी कह सकते हैं. वहां पे आपको ये 1 दिया हुआ है और आपको ए इंटरसेक्शन ए इज ए सबसेट ऑफ बी प्रूव करना है. 18 देख लेते हैं. इफ प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ऑब्लिक बी इज ग्रेटर देन प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, देन ऑप्शंस बताने. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इज ग्रेटर देन प्रोबेबिलिटी ऑफ ए. क्लियर? ऑप्शंस यहां से हमारे मतलब क्या बनने चाहिए हम वो देख सकते हैं. मैं यहां से इसको इंटरचेंज कर सकता हूं बड़े आसानी से. ए इंटरसेक्शन बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ ए लिख सकता हूं, ये प्रोबेबिलिटी ऑफ बी लिख सकता हूं. तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ बी ऑब्लिक ए आ जाएगा, विच इज ग्रेटर देन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी. सी आंसर करेक्ट आ जाएगा. इस फार्मूले में मैंने इनको इंटरचेंज कर दिया, मतलब इंटरचेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा. दिस इज आई हैव टेकन क्वेश्चन नंबर 18. ये सम्स वही बच्चे कर पाते हैं जिन्होंने थ्योरीज के ऊपर पूरी मेहनत की होती है. अगर आपने थ्योरीज के ऊपर मेहनत नहीं करी है तो ये सम करने मुश्किल हो जाते हैं.
क्वेश्चन नंबर 19, इफ ए एंड बी आर टू इवेंट सच दैट प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, तब आपने नीचे वाले ऑप्शंस बताने हैं। तो मैं यहां से लिख सकता हूं प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, क्योंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए तो कैंसल्ड हो ही जाएगा। क्लियर? अगर जो दोनों तरफ मैं प्रोबेबिलिटी बी से, मतलब ऐसे भी लिख सकता हूँ ए ऑब्लिक बी अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, मैंने ये ऑप्शन देख के करना होता है, तो दिस इंप्लाइज यहाँ से क्या आ गया, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ऑब्लिक बी इज वन आ गया। ए ऑब्लिक बी वन दिया हुआ, बी ऑब्लिक ए वन दिया हुआ, तो यहाँ से आपका बी इज द करेक्ट आंसर। अगर जो मैं ये क्वेश्चन रिवर्स ही स्टार्ट करूं, तो लेट मी टेक क्वेश्चन नंबर 16। बैग वन कंटेन थ्री रेड बॉल्स एंड फोर ब्लैक बॉल्स, बैग टू कंटेन टू रेड एंड दिस वन बॉल इज ट्रांसफर फ्रॉम बैग वन टू दिस, देन ए बॉल इज ड्रॉन फ्रॉम बैग टू, द बॉल ड्रॉन इज टू बी फाइंड इन रेड इन कलर्स, फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट द ट्रांसफर्ड बॉल इज ब्लैक। ये सम्स हमने बोथ करे हैं, आई हैव टेकन फ्यू एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आल्सो। लेकिन ये क्वेश्चंस बेस थ्योरम का है, क्वेश्चन नंबर 16 आई एम टेकिंग बैग वन रेड एंड ब्लैक, थ्री रेड फोर ब्लैक, बैग टू फोर रेड एंड फाइव ब्लैक, वन बॉल इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम बैग वन टू बैग टू, वन बॉल ट्रांसफर्ड देन बॉल इज ड्रॉन, देन ए बॉल इज ड्रॉन, द बॉल इज रेड इन कलर। क्लियर है? लिखिए आप यहां लिखेंगे कैसे, इवन ट्रांसफर्ड बॉल इज रेड, ई टू ट्रांसफर्ड बॉल इज ब्लैक, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन 3/7, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई टू 4/7, ए ड्रॉन बॉल इज रेड आफ्टर ट्रांसफर्ड बॉल, बॉल को ट्रांसफर्ड करने के बाद ये रेड है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ऑब्लिक ई वन व्हेन जब रेड बॉल ट्रांसफर्ड कर दी तो 5/10, ठीक है, ए ऑब्लिक ई टू इज 4/10, ठीक है, ई वन ऑब्लिक ए निकालना व्हेन द ट्रांसफर्ड बॉल इज ब्लैक, ओके, ई टू ऑब्लिक ए निकालना, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई टू इंटू ए ऑब्लिक ई टू डिवाइडेड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ ई वन इंटू ए ऑब्लिक ई वन
प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ ई टू इंटू ए ऑब्लिक ई टू. ई टू इज 4/7 इंटू 4/10, 3/7 इंटू 5/10, 4/7 इंटू 4/10, 16 डिवाइडेड बाय 15 प्लस 16, दैट इज 16/31. ये इसमें आपका आंसर रहेगा. मीन्स ये क्वेश्चंस लेंथी स्टेटमेंट लेंथी होती हैं, चाहे लीनियर प्रोग्रामिंग है चाहे ये है. तो पहले टेबुलर शेप्स में इनकी हम स्टेटमेंट्स लिख लेते हैं. मीन्स यहाँ रेड बॉल ब्लैक बॉल ट्रांसफर्ड कर दी है, बॉल यहाँ से निकालनी है. जब आप इस टाइप का एक वेन डायग्राम्स बना लेते हैं फिर समझ लिखने में टाइम नहीं लगता. क्वेश्चन नंबर 15. An electronic assembly consists of two subsystems, say A and B. From previous testing procedure, the following probabilities are to be known. A fail, 0.2 दे रखें. B fail alone, 0.2. बी फेल अलोन मींस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट इज 0.15. तो दिस इंप्लाइज प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज 0.15. ये इसके वेन डायग्राम्स बना लिया करो. हम यहाँ फेलिंग की प्रॉबिलिटी, ये ए फेल होने की प्रॉबिबिलिटी है, ये बी फेल होने की प्रॉबिबिलिटी है, ठीक है. ये ए और बी दोनों के फेल होने की प्रॉबिबिलिटी है. आगे लिखा प्रॉबिबिलिटी ऑफ ए एंड बी फेल्स means A and B mean A intersection B is 0.15. A and B fails. Evaluate the following probability of A when B has failed. मतलब हम सब failed की निकाल रहे हैं. तो in this case probability of A intersection B अपॉन प्रॉबेबिलिटी ऑफ बी. तो यहां से हम प्रॉबेबिलिटी इसको फर्स्ट कह लें, ये सेकंड है और ये थर्ड है. तो फ्रॉम फर्स्ट प्रॉबेबिलिटी ऑफ बी कितनी आ जाएगी, 0.3 आ जाएगी. तो ए इंटरसेक्शन बी इज 0.15, दिस इज 0.03. आंसर इज 1/2, दैट इज 0.05. अगले केस में प्रोबेबिलिटी ऑफ ए फेल अलोन, ये फर्स्ट केस है. ए फेल अलोन मींस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी बार मींस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, दैट इज 0.2 माइनस 0.15, दैट इज 0.05. जिन बच्चों के दिमाग में वेन डायग्राम चलता रहेगा बिकॉज ये सब थोड़ा उल्टा है, ऑल्दो हम स्टार्टिंग्स में करके आए हैं ये मल्टीप्लीकेशन थ्योरम में. अच्छे क्वेश्चंस हैं ये एग्जाम में, कुछ नए भी आ सकते हैं. बट इफ यू गो विद द वेन डायग्राम्स, बिकॉज ये ए फेल की प्रोबेबिलिटीज है, ये बी फेल की हैं, मीन ए कॉम्प्लीमेंट का मतलब है वो फेल की नहीं है. क्वेश्चन नंबर 14. ईच एलिमेंट ऑफ सेकंड ऑर्डर डिटर्मिनेंट इज आइदर 0 or 1. What is the probability that the value of the determinant is positive?
अमीन, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। आप यहाँ पे ये लिख सकते हैं, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स, टोटल नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स इन 2x2 डिटर्मिनेंट इज इक्वल टू 4, 2^4, दैट इज 16, बिकॉज एवरी एंट्री कैन बी फिल्ड बाय 0 और 1। मतलब हर एंट्री जो है वो या तो 0 होंगी या 2 होंगी। मीन्स अगर जो हम 2x2 डिटर्मिनेंट का एग्जाम्पल लें तो वो ये होता है a11 कैन बी टेकन इन 2 वे, दिस कैन बी 2 वे, दिस कैन बी 2 वे, दिस टोटल 2 रेस्ट। ये आपके टोटल केसेस आ गए। नाउ डिटर्मिनेंट इज पॉजिटिव। अब डिटर्मिनेंट पॉजिटिव एक केस तो ये होगा, 1 1 ले लें, ये 0 ले लें, ये 0, और एक डिटर्मिनेंट सी हो जाएगा 1 1 0 1, और तीसरा डिटर्मिनेंट्स 1 1 1 0। तो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी विल बी 3/16। और कोई केस नहीं आएगा जिसमें डिटर्मिनेंट पॉजिटिव होगा, बाकी सब में डिटर्मिनेंट्स नेगेटिव होना शुरू हो जाएगा। I have given you the case when the determinant is positive. Question number 13, ये लास्ट में ही थोड़े से सम्स हैं इसलिए मैंने रिवर्स से प्रोबेबिलिटी करानी शुरू कर दी। एक किस्म से मिसलेनियस एक्सरसाइज ऑफ एवरी चैप्टर इज ए रिविजन्स। Assume that the chances of a patient having a heart attack is 40%. It is assumed that the meditation and yoga courses reduce the risk of heart attack by 30%, and prescription of certain drugs reduces it by 25%. At a time, patient is chosen at any one of the two options with equal probabilities. It is given that after going through one of the option, patient selected at random suffer a heart attack. Find the probability that the patient followed a course of meditation and yoga. Meditations and yoga. लिख लो even be the events. Selection of meditation and yoga, even selection of meditations and yoga E2 में लिखना चाहिए मुझे prescriptions of drugs, prescriptions of drugs with equal probabilities, that is probability of E1
is equal to probability of E2 is equal to 1 by 2. A be the event having a heart attack. Having a heart attack. Now A oblique E1, what is this? 40% population square, पहले तो 40/100 लेंगे. अब A जो है having a heart attack है, जो आपको दिया हुआ वो reduces का दिया हुआ है. Means E1 आपने yoga and meditation लिया, 30% reduce होता है, तो 1 minus 30/100 लेंगे. And A oblique E2, 40% into reduce होता है, कितना 25%, तो 1 by 25/100 लेंगे. ठीक है, निकालना आपने प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन ऑब्लिक ए है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ऑब्लिक इवन डिवाइडेड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन इनटू ए ऑब्लिक इवन प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ ई टू इनटू ए ऑब्लिक ई टू. इवन इज 1 बाय 2, 40 इंटू 70 बाय 100, 1 बाय 2, 40 इंटू 70, 1 बाय 2, 40/100 इंटू 75/100, 1 बाय 2 कैंसल्ड, 40 कैंसल्ड, ये सब कैंसल्ड, तो 70 डिवाइडेड बाय 70 प्लस 75, दैट इज 145. आंसर इज 14/29. मतलब यहां पे रिड्यूस दिया हुआ, इसलिए 1 में से माइनस किया. और ए मैंने लिया है पर्सन हैविंग ए हार्ट अटैक. तो मतलब इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको फॉलो करना चाहिए. नाउ लेट मी टेक योर सेकंड क्वेश्चंस. सेकंड क्वेश्चंस, ए कपल हैज ए चिल्ड्रन, टू चिल्ड्रंस. फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट द बोथ चिल्ड्रंस आर मेल इफ इट इज नोन दैट एट लीस्ट वन चिल्ड्रन इज ए मेल. देखिए ये सब कंडीशनल प्रोबेबिलिटीज के होते हैं. सेकंड क्वेश्चंस में आप ऐसे कर सकते हैं कि पहले सैंपल स्पेस ले लें, तो दोनों बॉयज, बॉयज गर्ल्स, गर्ल्स बॉयज एंड बोथ आर गर्ल्स. ए बी द इवेंट्स ले लें, बी ले लें, जैसे जैसे हैं लेट कर लें. चिल्ड्रंस आर, बोथ चिल्ड्रंस आर मेल, बोथ आर मेल. एट लीस्ट वन ऑफ द चिल्ड्रन इज मेल. बोथ आर मेल, इसमें दोनों बॉयज आएंगे, इसमें दोनों बॉयज, बॉयज गर्ल्स एंड गर्ल्स बॉयज. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ऑब्लिक बी, मैंने कहा था कि जो इन दोनों में इंटरसेक्शन है वो ऊपर और नीचे, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी दैट इज 3, टोटल एलिमेंट्स. आंसर 1/3 आ जाएगा. ये आपका फर्स्ट पार्ट है. ए और बी लेट करके ही करना चाहिए. बोथ चिल्ड्रंस आर फीमेल्स, सी लेट कर लेते हैं. बोथ आर फीमेल्स मीन्स दोनों गर्ल्स ले लेते हैं.
if it is known that elder child is a female, elder child is a female, means elder child is a females mean girls boys आ जाएगा और girls girls भी आ सकती हैं. आपने C oblique D निकालना है. दोनों में कॉमन एक है, टोटल D में टू है. आंसर इज 1/2. क्वेश्चन नंबर 3. सपोज दैट 5% मैन एंड 0.25% वुमेन्स हैव ग्रे हेयर. ए ग्रे हेयर पर्सन इज सिलेक्टेड एट रैंडम. What is the probability that this person being male, assume that there are equal number of male and females? तो इसमें बड़ा सिंपल है, कोई मुश्किल नहीं है. Even जो है person selected is male, E2 is person selected is female. दोनों की probabilities 1/2 ले लेना. Clear? Let A be the events that grey haired person is selected. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ऑब्लिक ई वन इज 5/100, ए ऑब्लिक ई टू इज 0.25/100, 0.25/100. आपने निकालना क्या, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई वन ऑब्लिक ए निकालना. तो ये सब आप खुद कर लेना, कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे. क्वेश्चन नंबर 4 बाइनोमियल से हैं, करने की ज़रूरत नहीं है. क्वेश्चन नंबर 5 बाइनोमियल से हैं, क्वेश्चन नंबर 6 बाइनोमियल से हैं, क्वेश्चन नंबर 7 अगेन दिस इज इन बाइनोमियल्स, क्वेश्चन नंबर 8 इफ ए लीप ईयर इज सिलेक्टेड एट रैंडम व्हाट इज द चांसेस दैट इट विल कंटेन 53 ट्यूसडे. ये बेसिकली बहुत आसान सा क्वेश्चंस हैं. नंबर ऑफ डेज इन लीप ईयर, आई एम टेकिंग क्वेश्चन नंबर 8. नंबर ऑफ डेज इन लीप ईयर इज 366, ठीक है. इसका मतलब 52 कंप्लीट वीक्स, 52 वीक्स प्लस 2 डेज एक्स्ट्रा. 52 तो कंप्लीट वीक्स हो जाएंगे और 2 डे एक्स्ट्रा हो जाएंगे. अब एक्स्ट्रा डेज में जो आपका सैंपल स्पेस बनेगा, मंडे ट्यूसडे, देन ट्यूसडे वेंसडे, देन वेंसडे थर्सडे, थर्सडे एंड फ्राइडे, फ्राइडे एंड सैटरडे, सैटरडे एंड संडे, संडे एंड मंडे. तो देख लीजिए टोटल नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. तो टोटल सैंपल पॉइंट तो 7 है. ट्यूसडे इसमें 2 बार है, मंडे ट्यूसडे एंड ट्यूसडे वेडनेसडे. तो ये 10th क्लास में भी ये क्वेश्चंस आते हैं. तो क्वेश्चन नंबर 8 कवर्ड है. क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10 कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली बर्नौलीज थ्योरम या बायनोमियल एक्स डिस्ट्रीब्यूशंस के ऊपर है. क्वेश्चन नंबर 12, 11 मीन्स थोड़ा सा बेस थ्योरम पे है, नहीं बेस थ्योरम तो नहीं कह सकते, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशंस के ऊपर है. इसमें कोई बर्नौलीज वाला कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, इसलिए मैं क्वेश्चन नंबर 11
आपसे ले रहा हूं। इन ए गेम ए मैन विंस ए रुपीज फॉर सिक्स एंड लूज ए रुपीज फॉर एनी अदर नंबर। ठीक है, मैन डिसाइडेड टू थ्रो ए थ्री डाइस बट टू क्विट एज एंड व्हेन ही गेट ए सिक्स। मैक्सिमम तीन बार डाई को थ्रो करेगा या उस टाइम गेम छोड़ भी देगा जब उसका सिक्स आ जाएगा। फाइंड द एक्सपेक्टेड वैल्यू मीन्स आपने फिर मीन निकालना है। एक्सपेक्टेड वैल्यूज ऑफ द अमाउंट ही विल विन और लूज। तो पहले डिस्ट्रीब्यूशन निकलेगा। जब आपने अमाउंट के ऊपर निकालना है तो एक्स बी द अमाउंट मैन गेन्ड आर लॉस्ट, क्योंकि रैंडम वेरिएबल आप कैपिटल एक्स लेंगे, बी द अमाउंट गेन्ड गेन और लॉस। मीन अगर जो सिक्स आ रहा है तो उसको रुपीज वन का गेन हो रहा है, या सेकेंड अटेम्प्ट में मीन सिक्स नहीं आया तो यहां पे रुपीज जीरो का ना प्रॉफिट है ना लॉस है। थर्ड केस में दो बार सिक्स इट मीन लॉस ऑफ रुपीज माइनस वन है। ठीक है, और तीन गेम्स तो पूरी होगी, कोई जरूरी नहीं है कि तीसरी गेम में भी ना आए, तो लॉस ऑफ रुपीज माइनस थ्री है। इसका मतलब कैपिटल एक्स की जो वैल्यूज हैं वन जीरो माइनस वन और माइनस थ्री हो सकते हैं, ये रैंडम वेरिएबल्स, क्योंकि थर्ड अटेम्प्ट के आपके पास दो केसेस हो सकते हैं, या थर्ड अटेम्प्ट में सिक्स आ सकता है या थर्ड में भी सिक्स ना आए। अब हम इन सब की प्रोबेबिलिटीज निकालेंगे। यहां से प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग सिक्स इज वन बाय सिक्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां से प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग दिस इज फाइव बाय थर्टी सिक्स। यहां से प्रोबेबिलिटी 5/6 इंटू 5/6 इंटू 1/6 मीन्स 25/216। यहां से प्रोबेबिलिटीज मीन्स 125/216। इफ आई गो विद द डिस्ट्रीब्यूशन टेबल्स कैपिटल एक्स 10 माइनस वन माइनस थ्री, प्रोबेबिलिटीज 1/6, 5/36, 25/216 एंड 125/216 मीन्स एक्सपेक्टेड वैल्यूज 1/6, 25/this माइनस 375/216। क्लियर, माइनस 364/216 माइनस 91 डिवाइडेड बाय 54। एक्सपेक्टेड अमाउंट टू लूज इज दिस, एक्सपेक्टेड अमाउंट टू लूज इज रुपीज 91 बाय दिस। लास्ट क्वेश्चंस, सपोज वी हैव फोर बॉक्सेस गिवन में है, क्वेश्चन नंबर 12, कलर्ड मार्बल्स दिए हुए हैं, वन ऑफ द बॉक्स इज सिलेक्टेड, मतलब प्रोबेबिलिटी आप इवेंट लेट कर लेना E1, E2, E3 एंड E4 दैट द बॉक्सिज आर सिलेक्टेड। प्रोबेबिलिटी ऑफ E1 इज इक्वल टू E2 इज इक्वल टू E3 इज इक्वल टू E4 1/4 आ जाएगा।
A be the event that the marble is red. A oblique E1 1 by 10. ठीक है, A oblique E2 6 by 10. A oblique E3 8 by 10. ठीक है, A oblique क्योंकि red के ऊपर बात करें 0 by 10. What is the probability that it is drawn from box A? E1 oblique A निकालेंगे, box B E2 oblique A निकालेंगे, box C E3 oblique A निकालेंगे. ठीक है, इसमें तीनों केसेस कर लेंगे. सिंपल बेस थ्योरम है, कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं है. तो विद दिस आई हैव फिनिश्ड द मिसलेनियस एक्सरसाइज ऑफ योर प्रोबेबिलिटीज एंड विद दिस आई हैव कवर्ड ऑल द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ प्रोबेबिलिटीज.